हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको मिलवाऊंगी मेरे पैरट से, इंडियन पैरट से। लाइक वो थोड़ा सा एग्रेसिव है पर मैं आपको दिखाऊंगी। सो ये रहा, से हेलो। ओह माय गॉड, ही हिट मी। ये देखो देखो, प्यारा है ना। और देखो इसका खाना ये पूरा फैला कर रखता है। आपको पता है ये जो इसका कपड़ा है, ये क्यों रखा है हमने? बिकॉज ये ना लाइक ठंड में ना ये थोड़ी बहुत छींके भी मारता है कभी कभी, तो इसलिए रख रखा है। बनी डोंट बाइट मी। इसका नाम वैसे बनी है। बेला बनी, भाई मुझे गुस्से से मत देख। ये देखो, हेलो बनी, हेलो हेलो हेलो। ओ माय गॉड, ठीक है।